वाओ। अरे नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल जिसका नाम है टेक्निकल हशु। तो आज हम आपको दिखाने वाले हैं गैलेक्सी S9plus। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं वीडियो। गाइस ये है सैमसंग गैलेक्सी S9plus, ये इसका बॉक्स। चलो गाइस शुरू कर इसे खोलते हैं। हम इसे पहले साइड पर रख देते हैं। गाइस ये है इसका थोड़े बहुत इम्पोर्टेंट स्लिप्स जिसकी आपको बहुत ज़रूरत पड़ेगी। क्विक स्टार्ट गाइड, इसमें आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल सकती है, देख सकते हैं। दिस इज वारंटी कार्ड। इसमें आपको और भी बहुत सारे फंक्शंस मिलेंगे। गाइस अब हम इसे बंद कर देते हैं। गाइस ये है इसका चार्जर विद दिस इज चार्जर। और गाइस ये है ईयरफोन्स के आगे वाला सॉफ्ट पार्ट, ये हमें एक्स्ट्रा मिले हैं। ओके गाइस अब हम अपने फ़ोन को देखते हैं। इसको मैं साइड पर रख देता हूँ। गाइस ये है हमारा फ़ोन गैलेक्सी S9plus। ये है 120 GB डुअल सिम। गाइस आप देख सकते हैं स्विच ऑफ है। Galaxy S9plus secured by Knox, powered by Android. It is of Samsung. गाइस ये खुल चुका है। अब आप देख सकते हैं 2 मिनट हमारा लॉक है ये। गाइस ये खोल चुके हैं। पहले हम ये है गूगल, आप गूगल पे कुछ भी सर्च कर सकते हो। ये फ़ोन है, इंटरनेट, प्ले स्टोर दिखा सकते हैं हम आपको। इधर बहुत सारी गेम्स मिलेंगी आपको आगे। ये है कैमरा और आप देख सकते हैं इसमें पहले मैं आपको दिखा सकती हूँ। ये है सेल्फी फोकस, इसमें आप बहुत फोकस कर सकते हैं अपनी सेल्फी को, जैसे पोर्ट्रेट होती है। ये है सेल्फी, इसमें आप बहुत सारे मोड्स ले सकते हैं। यह है आर इमोजी, इसमें ऐसे बहुत सारे इमोजीज हैं। गाइस इधर बहुत कुछ है, आप कुछ भी कर सकते हैं इस फ़ोन में। दिस इज़ वेरी गुड फ़ोन। ये है वाइड सेल्फी। चले गाइस हमने कैमरा देख चुके हैं, आगे देखते हैं। ये है यूट्यूब, प्ले स्टोर, गूगल। ये इधर बहुत सारे ऐप्स मिलेंगे। मैं आपको इसके फंक्शन दिखा देती हूँ सेटिंग्स खोल के। ये देखिए इसमें आप कुछ भी कर सकते हैं, कनेक्शंस, वाइब्रेट, डिस्प्ले, वॉलपेपर्स, लॉक स्क्रीन, कुछ भी। गाइस हम आपको दिखाएंगे इसमें सबसे अच्छी गेम जो आप खेल सकते हैं और बहुत क्लैरिटी है, वो है COC मतलब क्लैश ऑफ क्लैंस। ये देखिए इसमें कितनी क्लैरिटी है, ये देखिए, देख सकते हैं, क्लोज करके देख सकते हैं आप। बहुत अच्छा है ये फ़ोन। इस पर क्लैरिटी आपको बहुत ज़्यादा मिलेगी। हमने इसमें वूट डाउनलोड किया है, इसमें बहुत कुछ है। और सबसे अच्छी बात मैं आपको बताना भूल गई कि
सबसे अच्छी बात मैं आपको बताना भूल गई कि इसकी स्क्रीन मिररिंग भी लग जाते हैं, स्क्रीन मिररिंग। तो चले गाइस, लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट आवर वीडियो प्लीज़। और गाइस ये है हमारा न्यू लीजेंड यूट्यूबर्स क्लैन। अगर कोई भी इसको इंटरेस्टेड है ज्वाइन करने के लिए तो वो कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, बाय बाय, 3 2 1।